फ्रेंड्स वंस अगेन वेलकम टू माय चैनल बी एंड एफ बेनिफिट फीचर एंड फंक्शन। जैसे कि आप सभी जानते हो कि हर बार मैं आपके लिए कोई ना कोई एक लेटेस्ट प्रोडक्ट का रिव्यू डेमो बेनिफिट फीचर से रिलेटेड वीडियो लेके आता हूं। तो आज मैं आपको यहाँ पे जो वीडियो लेके आया हूं उसमें मैं आपको कंप्लीट रिव्यू देने जा रहा हूं। वो है एलजी कंपनी की 6.5 केजी की वॉशिंग मशीन के बारे में। इसका मैं आपको कंप्लीट मॉडल नंबर भी बता दूंगा और ये जो मशीन है इसकी फ्रंट लोड 6.5 केजी की वॉशिंग मशीन है। इसके मैं आपको कंप्लीट जो कि आपको डायरेक्ट ड्राइव इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के साथ मिल रही है। इसके मैं आपको कंप्लीट यहाँ पे बेनिफिट फीचर्स बताने जा रहा हूँ। आइए तो मैं आपको लेके चलता हूँ एलजी कंपनी की 6.5 केजी की वॉशिंग मशीन की तरफ। ये वो एलजी कंपनी की 6.5 केजी की फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है जिसका मॉडल नंबर FHT1265ZNL मॉडल है और ये आपको इन्वर्टर डायरेक्ट ड्राइव मोटर और स्टीम के साथ मिल रही है। डायरेक्ट ड्राइव का मतलब है कि मोटर वो डायरेक्टली ड्रम से अटैच है। बाकी कंपनियों की तरह पुली सिस्टम और बेल्ट सिस्टम इसमें यूज नहीं किया गया है, जिसका बेनिफिट कम और लेस नॉइस है, लेस वाइब्रेशन और इन्वर्टर का मतलब मोर सेविंग है। इसके अलावा आपको इसमें प्रोग्राम मिल रहे हैं स्टीम साइकिल, कॉटन प्लस मिक्स है, इजी केयर है, बेबी स्टीम केयर, स्पोर्ट्स वियर है, जेंटल केयर, डार्क वॉश, स्टेन केयर, साइलेंट वॉश, क्विक 30 मिनट का इसमें वॉश साइकिल है और डाउनलोड साइकिल मीन्स आप स्मार्टफोन से इसको जो है कनेक्ट करके मीन्स जिसमें एनएफसी है, एनएफसी का टैग इस पे बना हुआ आप देख सकते हैं, उससे आप इसको अटैच करके एनएफसी के थ्रू आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। प्लस इसमें आपको जो है टच डिस्प्ले मिल रही है और डिजिटल डिस्प्ले मिल रही है बड़ी, जिसमें आप क्या मैनुअली इसमें जो स्पिन स्पीड है वो भी आप इसमें कंट्रोल कर सकते हो। आरपीएम स्पीड जिसको बोलते हैं वो भी आप इसमें कंट्रोल कर सकते हो। प्लस आपको इसमें 6 मोशन डायरेक्ट ड्राइव मोटर मिल रही है जिसमें कि आपको जैसे 6 मोशंस होते हैं, रोलिंग है, फिल्ट्रेशन है, स्विंग है और इसके अलावा आपको इसमें मिल रहा है जो 5 साल जो है इसमें आपको 10 साल की इन्वर्टर डायरेक्ट ड्राइव की मोटर की वारंटी मिल रही है। और ये जो वॉशिंग मशीन आपको मिल रही है फ्रंट लोड एलजी की, ये आपको 5 स्टार रेटिंग में मिल रही है जिसकी की पावर कंजम्पशन बहुत कम है बाकी कंपनियों के मुकाबले और 5 स्टार रेटिंग में आपको मिल रही है। इससे इसकी एनर्जी सेव और भी है। और इसके अलावा अगर मैं इसके इंटरनल ड्रम की बात करूं तो इसमें भी जो है आपको इस तरीके से डिजाइन किया हुआ है कि कपड़े की आपको वेटर वॉशिंग मिलेगी। और इसके साथ अगर मैं बात करूं तो इस वॉशिंग मशीन में इसके अलावा आपको स्टीम की ऑप्शन मिल रही है जो कि 99.9% जर्म्स को रिमूव करता है कपड़ों में से। तो इसी में स्टीम की भी आपको ऑप्शन मिलेगी। कुल मिला के अगर मैं बात करूं तो ये एलजी कंपनी की फ्रंट लोड 6.5 केजी की एक अच्छी वॉशिंग मशीन है। किसी भी कंपनी में आपको इन्वर्टर डायरेक्ट ड्राइव मोटर जो है नहीं मिलेगी, हालांकि एलजी कंपनी में आपको फ्रंट लोड में भी इन्वर्टर डायरेक्ट ड्राइव मोटर मिलेगी। और इसमें आपको स्मार्ट डायग्नोसिस की ऑप्शन भी मिल रही है जिसमें आप ऑटोमेटिकली डायग्नोसिस कर सकते हैं स्मार्टफोन से। इसके अलावा ये डिटर्जेंट बॉक्स है, इसमें आप डिटर्जेंट, प्री वॉश है, ब्लीच और सॉफ्टनर वगैरह डाल सकते हैं। कुल मिला के देखा जाए तो एलजी के ये अच्छा मॉडल है। और इसमें आपको मैनुअली अगर आपने इसको यूज करना है तो वो भी आप इसके प्रोग्राम से यूज कर सकते हैं। अगर आपको आज का मेरा ये वीडियो जिसमें मैंने आपको एलजी कंपनी की फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन के बारे में बताया अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना। ओके, थैंक यू सो वेरी मच। प्रेजेंटेड बाय भूपिंदर सिंह, बी एंड एफ बेनिफिट फीचर एंड फंक्शन।